प्रेमी सज्जनों, पद्मावत के किस्से में तय कुछ रागनी लेकर मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं। दोस्तों, संसार में आकर इंसान लोभ मोह और विषय वासनाओं के जाल में उलझता चला जाता है और इसी चक्कर में फंसे हुए उसके जीवन का अंत हो जाता है। किसी एक पीढ़ी में कोई एक आध युग पुरुष ही ऐसा हो सकता है जो कि इस माया के चक्कर में ना फंसे और भटके हुए समाज को रास्ता दिखा दे। खैर, हमारा तो जिक्र यह है कि रणबीर एक राजकुमार था। अपने दोस्त चंद्रदत्त के साथ शिकार खेलने के लिए जंगल में घूम रहा था। कहीं दूर जाकर दोनों दोस्त बिछड़ गए। रणबीर एक बाग में जा पहुंचा। बाग जनाना था। राजा दंतसेन की लड़की अपनी सखियों के साथ तालाब में स्नान करने और झूलने के लिए वहां आया करती थी। रणबीर दरखत के नीचे आराम कर रहा था। शोर शराबा लड़कियों का सुनकर और उनकी तरफ ध्यान लगाकर छुप के बैठ गया और मन में क्या सोचने लगा। 5-7 डग दूर एकला परदेसी बंदा चमन में बैठ गया छुप के, चमन में बैठ गया छुप के रे। 5-7 डग दूर एकला परदेसी बंदा चमन में बैठ गया छुप के, चमन में बैठ गया छुप के रे। एक हूर परी तै जोड़ मेरी रही तड़प एक लेकी खोड़। मिल गया हूर परी तै जोड़ मेरी रही तड़प एक लेकी खोड़। एक से पक्या और अंगूर न ठाऊं, फल जूठा गंदा बन तोता तोड़ूंगा लप के, चमन में बैठ गया छुप के रे। 5-7 डग दूर एकला परदेसी बंदा चमन में बैठ गया छुप के, चमन में बैठ गया छुप के रे। राजा के घर की तसल्ली छैल छबिल्ले से बर की परी। इंदर राजा के घर की तसल्ली छैल छबिल्ले बर की। ठीक से 15 सर की हूर तोल लो, आंख का अंधा ठीक 15 सर की नप के, चमन में बैठ गया छुप के रे। 5-7 डग दूर एकला परदेसी बंदा चमन में बैठ गया छुप के, चमन में बैठ गया छुप के रे। तो कमर कसे में के फादा यूं है सहम बसे में मिलेगा कुछ तो कमर कसे में के फादा यूं है सहम बसे में। चट बोलिया नशे में चूर भूल गया घर पर का धंधा इश्क के घोड़े से गुप के, चमन में बैठ गया चुप के रे। 5-7 डग दूर एकला परदेसी बंदा चमन में बैठ गया छुप के, चमन में बैठ गया छुप के रे।
चंद वेद टोहवन का गया, सुख जागण और सोवन का लक्ष्मी। चंद वेद टोहवन का गया, सुख जागण और सोवन का। लुगाइया का मन मोहवन का नूर मोह लिए, सूरज और चंदा ऋषि जक मार गए तप के चमन में। बैठ गया चुप के रे, 5-7 डग दूर एकला परदेसी बंदा चमन में। बैठ गया चुप के चमन में, बैठ गया चुप के रे। सखियों ने छिपे हुए रणबीर को देख लिया और ये सोचा कि ये कोई दुराचारी पुरुष है। उसके पास में पहुंच गई और डांट फटकार करती हुई उससे न्यू कहने लगी, सखी सहेली इकट्ठी हो गए, नहान तालाब पे आई। कौन करे का परदेसी तेरी ठालाई करड़ाई। कौन करे का परदेसी तेरी ठालाई करड़ाई। सखी सहेली इकट्ठी होकर नान तालाब पे आई। कौन करे का परदेसी तेरी ठालाई करड़ाई। कौन करे का परदेसी तेरी ठालाई करड़ाई। आड़ रूख की बैठा बिल्कुल ना शर्माया, तन कत्ती उघाड़ी देख लई रे जो भी पाप कमाया। उसकी गति नहीं जिसने पर 23 कमाया। वे बंदे लोलीन रह जिन हर ते ध्यान लगाया। तेरे किसान के पिटे धोबड़े, तेरे किसान के पिटे धोबड़े, जो तकते नार पर आई। कौन करे का परदेसी तेरी ठालाई करड़ाई। कौन करे का परदेसी तेरी ठालाई करड़ाई। सखी सहेली इकट्ठी होकर नान तालाब पे आई। परदेसी तेरी ठालाई करड़ाई। कौन करेगा परदेसी तेरी ठालाई करड़ाई। हाँ पंपापुर में, पंपापुर में बाली हो गया, बाई की नारहड़ी थी। चंद्रमा की कला घटी अहिल्या तय कुबद करी थी। तो पछेड़ी की चक मर गया मूड के नहीं जरी थी। बलकारी रावण मर गया सीता पैनी धरी थी। हनुमान अंजना का बेटा, हनुमान अंजना का बेटा, हाँ लंका फूंक जलाई। कौन करे का परदेसी तेरी ठालाई करड़ाई। कौन करे का परदेसी तेरी ठालाई करड़ाई। सखी सहेली इकट्ठी होकर नान तालाब पे आई। कौन करे का परदेसी तेरी ठालाई करड़ाई। कौन करे का परदेसी तेरी ठालाई करड़ाई। चातर मानस दुनिया में ना
पीर पराई देखे, हम गैर घरा की बहू और बेटी, गैर बनी तेरे लेखे। नाती धोती देख लई क्यों गुप्त जख्म ने से के, तूत कड़े ते आन मरा अड़े फूल हजारी में के। लाज शर्म तन तार धरी, लाज शर्म तन तार धरी, तू त लाग्या करने अंगाई। कौन करेगा परदेसी तेरी ढलाई करड़ाई, कौन करेगा परदेसी तेरी ढलाई करड़ाई। सखी सहेली कटी होके नान तला पे आई, कौन करेगा परदेसी तेरी ढलाई करड़ाई, कौन करेगा परदेसी तेरी ढलाई करड़ाई। अपना भेद बता दे सारा, तू से कौन करेगा। मारू डंकोर जहर उगल दूं, असली नाग बिड़ेगा। माली ने दुख हुआ करे, डाली ते पास झड़ेगा। आगे चल के मिले नतीजा, मारे श्राप पड़ेगा। लक्ष्मी चंद कह मेरे मरज का, लक्ष्मी चंद कह तेरे मरज की, को ना मिले दवाई। कौन करेगा परदेसी तेरी ढलाई करड़ाई, कौन करेगा परदेसी तेरी ढलाई करड़ाई। सखी सहेली कटी होके नान तला पे आई, कौन करेगा परदेसी तेरी ढलाई करड़ाई। कौन करेगा परदेसी तेरी ढलाई करड़ाई। सखियां बुरा भला कहती गई, लेकिन पद्मावत ने तो रणबीर को मन ही मन में अपना पति समझ लिया था। सोचा कि अगर ये लड़का मेरा पति हो तो मेरी जिंदगी सफल हो जाए। मन की तृष्णा और बुद्धि के विचारों में संघर्ष चलता रहा, क्योंकि इस नादान उम्र में ज्ञान की कमी होती है, इसलिए मन की जीत होती है। पद्मावत के भी मन की जीत हुई। पद्मावत ने बिना सखियों के बताए मन ही मन में रणबीर को अपना पति बना लिया और अपना सब कुछ उसके ऊपर निछावर कर दिया। और फिर मन में क्या ख्याल आए, पद्मावत गोरी देख सामने, इश्क नींद में सोगी। रूप देख के राजकमर का सीढ़ी काया होगी हो। रूप देख के राजकमर का सीढ़ी काया होगी। पद्मावत गोरी देख सामने, इस नींद में सोगी। रूप देख के राजकमर का सीढ़ी काया होगी हो। रूप देख के राजकमर का सीढ़ी काया होगी। सुथरा छैल गाभरू छोरा आ गया मेरी नजर में। रूप हुसन सा खिला हुआ जाने चढ़ा चांद शिखर में। मन मोह लिया मेरा लड़के ने, हो गया दर्द जिगर में। थर थर लग गया गात कांपने, चक्कर आ गया सर में। तन मन की सुध भूल गई, तन मन की सुध भूल गई। और हुई इश्क की रोगी। रूप देख के राजकमर का सीढ़ी काया होगी। रूप देख के
इसे मानस मेल मिलते हो जा सफल जवानी। हरियल खेती खड़ी बाग में सुखू सुबिन पानी। कड्डे ते बिलकड़े को ना हुए इसके बस प्राणी। यो मजनू बन गया मेरे लिए, मैं तो लल्ला बनी दीवानी। भोली भाली शान जलेगी, भोली भाली शान जलेगी। मन दीन दुनी ते खोगी, रूप देख के राज कंवर का सीढ़ी काया होगी। ओ रूप देख के राज कंवर का सीढ़ी काया होगी। पद्मावत गोरी देख सामने इस नींद में सोगी। रूप देख के राज कंवर का सीढ़ी काया होगी। ओ रूप देख के राज कंवर का सीढ़ी काया होगी। रूप ना दई देवता और मनुष्य कर में। हिरनी शादी बोली फसकी इश्क जाल चक्कर में। खावण ने मेरा जी कर रास पिघल रसा कर में। आज मिला बरतार मने मेरी आँखा की टाकर में। करके दरस पति प्यारे के, करके दरस पति प्यारे के। दाग जिगर के दोगी, रूप देख के राज कंवर का सीढ़ी काया होगी। ओ रूप देख के राज कंवर का सीढ़ी काया होगी। पद्मावत गोरी देख सामने नींद में सोगी। रूप देख के राज कंवर का सीढ़ी काया होगी। ओ रूप देख के राज कंवर का सीढ़ी काया होगी। इतनी सोच के पद्मावत एक इशारा आया। फूल तोड़ के फुलवाड़ी ते कन्ना से तिलाया। फिर छाती कला के सजनो दंता तड़ दबाया। गुप्त इशारा कर आशिको वहां से गमन ठहराया। लक्ष्मी चंद के करके इशारे, लक्ष्मी चंद के करके इशारे। यद बीज बिघन के बोगी, रूप देख के राज कंवर का सीढ़ी काया होगी। हो रूप देख के राज कंवर का सीढ़ी काया होगी। पद्मावत गोरी देख सामने इस नींद में सोगी। रूप देख के राज कंवर का सीढ़ी काया होगी। हो रूप देख के राज कंवर का सीढ़ी काया होगी। फुलवाड़ी में से फूल तोड़ के पद्मावत रणबीर को इशारे करके सखियों के साथ घर चली गई। रणबीर की समझ में कोई इशारा नहीं आया, इसलिए रात के समय महल में नहीं पहुंच सका। अगले दिन सखियां फिर झूलने के लिए तैयार हो जाती हैं और पद्मावत को बुलाने के लिए घर जाती हैं। अपने प्रेमी के दर्शन के लिए पद्मावत तड़प रही थी और अपनी सखियों तय क्या कहने लगी। परदेसी की शान देख के
सखी प्रेम में सारी भरगी, के बुझोगी मेरे मन की, मैं परदेसी की मारी मरगी। परदेसी की शान देख के सखी प्रेम में सारी भरगी, के वो जोग मेरे मन की, परदेसी की मारी मरगी। पति की मारी मरगी, परवा पछवा कुछ भी न देखी, बाबल घरा कुआरी मरगी। परदेसी की शान देख के सखी प्रेम में सारी भरगी, के वो जोगी मेरे मन की, परदेसी की मारी मरगी। आत्मा थारी परसान से, खूब आत्मा थारी परसान से, मेरा जीपति के दर्शन से, प्रेम रूप कामी बरसन से, प्रेम रूप कामी बरसन से, केसर जैसी प्यारी मरगी, मैना की पर टूट गई, पढ़ के बिना उडारी मरगी। परदेसी की शान देख के सखी प्रेम में सारी भरगी, के वो जोग मेरे मन की, मैं परदेसी की मारी मरगी। घायल की गति घायल जाने, घायल की गति घायल जाने, कोई मर्जी न रे मरज पछाने, तम अपने गई पहुंच ठिकाने, तम अपने गई पहुंच ठिकाने। मैं तो घरा एकली न्यारी मरगी, लेके चीज दई ना उल्टी, घर की घरा उधारी मरगी। परदेसी की शान देख के सखी प्रेम में सारी भरगी, के वो जोगी मेरे मन की, मैं परदेसी की मारी मरगी। लक्ष्मी चंद जिगर में धोना, लक्ष्मी चंद जिगर में धोना, छोटी में जीवन जोगी को ना, और चीज में मेरा मोहना, और चीज में मेरा मोहना। भूखी गऊ बिचारी मरगी, परदेसी बिन काम उठे ना, कीमत चीज हजारी मरगी। परदेसी की शान देख के सखी प्रेम में सारी भरगी, के वो जोग मेरे
परदेसी की मारी मरगी। उधर रणवीर को उसका बिछड़ा हुआ दोस्त चंद्रदत्त मिल गया। चंद्रदत्त ने आकर हाल चाल पूछा और रणवीर ने बताया कि वे हाल मेरा बिल्कुल बेहाल है। क्यों भाई, क्या बात हुई ऐसी? तो रणवीर ने बताया कि भाई मैं तो यहां कल आकर थोड़ी देर आराम करने के लिए एक पेड़ के नीचे सो गया था बाग में। इतनी देर में लड़कियां आई और शोर शराबा करने लगी। मेरी नींद खुली और फिर आ गया। क्या कहने लगा? भला देखा एक नजारा था हूरा का लंघारा, पड़ा इश्क जंजाल मेरे बेदन सी छिड़गी। देखा एक नजारा था हूरा का लंघारा, पड़ा इश्क जंजाल मेरे बेदन सी छिड़गी। देखा एक नजारा। बहारे ते आया मीठा मीठा बोल हूर का, चूट काले जा खाया में। उसका रंग था गोरा गोरा, मैं ते देख के पागल हो गया। रंग था गोरा गोरा, मैं ते देख के पागल हो गया। एक सुंदर देखा ताल नहान तला में बढ़गी। देखा एक नजारा था हूरा का लंघारा, पड़ा इश्क जंजाल मेरे बेदन सी छिड़गी। देखा एक नजारा। चांद लिकड़ा रात अंधेरी में, कई कई लरजे पड़े से गाछ में। कच्ची आजू बड़े बेरी में जने इसके बाद खुलेंगे जब ब्याह में गीत गुएंगे। किसके बाद खुलेंगे जब ब्याह में गीत बोलेंगे। रूप में कमाल कला शिखर पे चढ़गी। देखा एक नजारा था हूरा का लंघारा, पड़ा इश्क जंजाल मेरे बेदन सी छिड़गी। देखा एक नजारा। इश्क निशाना लगा से उठाड़ा, काया मेरी जस के मानस में के रह जा से बाकी। भूर लिकड़े जहां के जब बिजली चमके गगन में, मेरे उठे लोहरे बदन में। जब बिजली चमके गगन में, मेरे उठे लोहरे बदन में। वो टक्कर की मन गाल मेरे नागन सी लड़की। देखा एक नजारा था हूरा का लंघारा, बड़ा इश्क जंजाल मेरे बेदन सी
से कौन करे की जंगल में के काम घूम रही थी डाला मरद छड़े की बेटे तला में तिरती फिरती फिर बिगड़ रही मेरी बिरती बेटे तला में तिरती फिरती फिर बिगड़ रही मेरी बिरती गाने गावे सतपाल छंद में संकल सी भिड़की देखा एक नजारा घाऊरा का लंगारा बड़ा इस जंजाल मेरे वेदन से जिंदगी देखा एक नजारा। रणबीर के दोस्त चंद्रदत्त ने रणबीर को काफी समझाया और बताया कि भाई ऐसी तो जिंदगी में पता नहीं कितनी घटनाएं आदमी के साथ में होती रहती हैं, ऐसी बातों को इतनी गहराई से सोचने की जरूरत नहीं है। लेकिन रणबीर कहने लगा कि भाई घटना की बात नहीं और गहराई की बात नहीं, मेरे दिल में बहुत मलाल है, बहुत दर्द है, मैं उससे मिले बिना और उसके दर्शन किए बिना वापिस नहीं जाऊंगा। और कहने लगा कि भाई चंद्रदत्त दोस्त मुझे अब ये बता दे कि वो कौन थी। चंद्रदत्त कहने लगा कि भाई मैं क्या बताऊं, तुझे ही तो पता है, मैं तो यहां था नहीं, ये कल की बात है, तेरे सामने की बात है, तुझे पता होगा कौन थी कौन नहीं थी, मैं क्या बताऊं। कि नहीं भाई वो इशारा करके गई थी रे वे फूल बार बार मेरे याद आते हैं जिससे उसने इशारा किया था। कि भाई क्या इशारा किया था? कि भाई इशारा ये किया था और तू साफ साफ बता दे, मैं इशारे बताता हूं। कि भाई क्या इशारा किया? कि सबसे पहले उसने एक फूल तोड़ के फुलवाड़ी तय और कानों से लगाया था। कि कानों से लगाया इसका मतलब तो भाई ये होगा कि वो ये कह रही है कि या तो भागते बाहर हो जा, नहीं तो तेरे कान पे थप्पड़ मारे चली जाऊंगी। कि नहीं भाई दोस्त मजाक मत करे और ये बता दे कि क्या इशारे का मतलब था। तो चंद्रदत्त ने बताया कि भाई मतलब ये हुआ कि वो कर्नाटक शहर की लड़की है। ठीक है भाई, इसके आगे बताया कि भाई इसके बाद में इशारा किया और उसने फूल को दांतों के नीचे दबाया। तो चंद्रदत्त कहने लगा कि भाई इस बात का तो मतलब ये हुआ कि या तो भागते बाहर हो जा, नहीं तो कच्चे चबा जाऊंगी। कहने लगा कि भाई बढ़िया के लड़के दोस्त चंद्रदत्त मेरे साथ में मजाक मत कर, मेरे दिल में बहुत दर्द है और इसका अर्थ बता दे। चंद्रदत्त ने फिर बताया कि भाई इसका अर्थ ये है कि वो राजा दंतसेन की लड़की थी। इसके बाद में क्या हुआ? तो रणबीर ने इसके बाद में बताया कि भाई फूल को उसने पैर के नीचे दबाया। तो चंद्रदत्त कहने लगा कि वे पैर के नीचे दबाने का मतलब तो ये हुआ कि तुझे ये कहा गया है कि या तो भागता बाहर हो जा, नहीं तो तेरे लात बहुत मारूंगी। रणबीर कहने लगा कि वे नहीं, मजाक बहुत कर रहा है तू और मजाक करने का टाइम नहीं है, अब बता दे इसका अर्थ। तो फिर चंद्रदत्त ने बताया कि वे पैर को कहते हैं पद्म, इसका मतलब ये हुआ कि उसका नाम पद्मावत था। इसके बाद में और क्या इशारे किए तो उसने बताया कि एक बार फूल को छाती पे लगाया था। तो चंद्रदत्त ने बताया कि छाती के लगाने का मतलब यह हुआ कि अगर तू मुझे दिल से प्रेम करता है तो मेरे से जरूर मिलना। और इसके बाद में फिर रणबीर ने इशारे बताए कि उसने 12 फूल बगाए थे। तो चंद्रदत्त ने बताया कि 12 फूल बगाने का मतलब यह हुआ कि रात के 12 बजे मेरे पास में आना। कि भाई शीशा और डोरी ये भी मुझे दिखाया गया था कि शीशे का मतलब यह हुआ कि शीश महल में तुम्हें आना है और डोरी का मतलब यह हुआ कि महल के पीछे एक कमंद यानी कि रस्सा लटका हुआ मिलेगा, उस रस्से पे चढ़ के मेरे पास में आ जाना। सारे इशारों को समझ लिया रणबीर ने और उधर तीजों का दिन आ गया और रणबीर मिलने के लिए नहीं गया। पद्मावत एक बीमार की तरह से अपने बिस्तरे पर लेटी हुई है। सखियां फिर बुलाने के लिए उसको आती हैं क्योंकि दिन तीजों का है और झूलना भी आज जरूरी है। तो पद्मावत झूलने के लिए मना करती है और अपने प्रेमी से, क्योंकि उसको नहीं मिलाया गया और प्रेमी उसके पास में मिलने के लिए नहीं आया, तो वो तड़प रही है और अपनी सखियों को क्या कहने लगी। 3 रोज हो लिए तड़पती ने, मैं कुछ ना खाई खेली, बाइयां की सू जी जानी दियो दर्शन करा सहेली। 3
दिन रोज होली ये तड़प दिन कुछ ना खाई खेली भैया की सुनी जागी दियो दर्शन का सहेली भला इश्क का नाग लड़ा मेरे तन में किसी बढ़ गया डस के परसों की बेमार पड़ी मेरी सारी काया चस के मेरे मर्ज का वैध मिले थे हाथ पकड़ लूं कस के जवानी का रंग देखा कोन्या पीहर के मां बसे के जवानी का रंग देखा कोन्या पीहर के मां बसे के तुम गालोगी झूल लो हंस के गालोगी झूल लो हंस के मैं तो बेशक मरूं अकेली भैया की सुधी जागी दियो दर्शन का सहेली रोज होली तड़प दिन कुछ ना खाई खेली भैया के सुधे जागी दियो दर्शन का सहेली सुपने के माँ पेड़ जड़ेगी मुंदी पड़ पड़ तो ही आंख खुली जब कुछ ना दिखा मर्द मिला न कोई आधी रात पलंग के ऊपर डेढ़ पहर तक रोई मेरी माँ ने उठ के पुचकारी करके लाड भरोई मेरी माँ ने उठ के पुचकारी करके लाड भरोई जने बोरा कदलेगा खुशबोई बोरा कदलेगा खुशबोई रुपए फूल चमेली भैया की सुधी जागी दियो दर्शन का सहेली दिन रोज होली तड़प दिन कुछ ना खाई खेली भैया के सुधी जागी दियो दर्शन का सहेली सखी में ना बोली डर के सो बात टाल जाती मैं काना के ऊपर के तुम जानो सो मेरे मरज का होगा फैसला हर के परदेसी बिन जीऊ ना चाहे फिर जन्म लूं मरे के परदेसी बिन जीऊ ना चाहे फिर जन्म लूं मरे के भला इश्क जड़े के रोस में भर के इश्क जड़े के रोस में भर के मन काट के टूंब गेली भैया की सुधी जागी दियो दर्शन करा सहेली दिन रोज होली तड़प दिन कुछ ना खाई खेली भैया के सुधी जागी दियो दर्शन करा सहेली बैठे न के जाने
जो ना समझे दुखड़े ने, सबर का पानी गेर बुझा लूं जो बन दी जड़े ने। कई बे ऐसी आवे से मैं ते मर जा गोट गड़े ने। लक्ष्मी चंद कद परखे गाइस मोती रेत रड़े ने। लक्ष्मी चंद कद परखे गाइस मोती रेत रड़े ने। भला इश्क जड़े ने जान काट के, इश्क जड़े ने जान काट के मेरी मुट्ठी के मलेली। भैया के सुनी जांगी दियो दर्शन करा सहेली। तीन रोज होली तरफ दिन कुछ ना खाई देली। भैया के सुनी जांगी दियो दर्शन करा सहेली। सखियां वादा करती हैं पद्मावत के सामने कि झूलने के लिए चलते हैं, तीजों का दिन है और तेरे प्रेमी के दर्शन भी बाग में जरूर होंगे। पद्मावत आ जाती है बाग में, सब लड़कियां झूलने लगती हैं। उधर रणबीर और उसका दोस्त चंद्रदत्त दूर से उनको देख कर झूलती हुई को और क्या कहते हैं। चोगर देते बाग हरा, घन घोर घटा सामने की। गावेगी सुरीले छोरी झूल गली कामने की। चोगर देते बाग हरा, घन घोर घटा सामने की। गावेगी सुरीले छोरी झूल गली कामने की। कामनी चढ़ी पींग पे जाके, तो सखियां ने इधर ही उधर से लंगर पकड़ा के। जोर जोर से झोटे देके देगी शिखर चढ़ा के। जट दरखत की डाल तोड़ ली लंबा हाथ लफा के। जोठा फिर गया खिली बतीसी, जोठा फिर गया खिली बतीसी। सखी कह पीन थामने की। गावेंगे सुरीले छोरी झूल गली कामने की। चोगर जाते बाग हरा, घन घोर घटा समाने की। गावेंगी सुरीले छोरी झूल गली कामने की। तेज हवा के झोंकिया के माँ पल्ला उड़ गया घाटी का। चलन लगी झटका लगा पेच लेकर गया पाती का। कोजी हो संग वावन लगी हार लटक गया छाती का। हसन ने जी कर रहा था वो फटा न शर्माती का। पल्ला ठाम पूछन लगी, पल्ला ठाम पूछन लगी। गई झोल भीज दामने की। गावेंगे सुरीले छोरी झोल गली कामने की। चोर कर जाते बाग हरा, घन घोर घटा समाने की। गावेंगे सुरीले छोरी झोल गली कामने की।
से कमर के ऊपर चोटी लगे लगन फंडारी से 52 गज का घूम घाघरा कली कली नारी से हरे रंग का कमीज पहरी बीड़ी धारी से दर्जी के न करी छटाई दर्जी के न करी छटाई मगजी और लामण की गावेगी सुरेंगे छोरी जोर गली सामने की कर जाते बाग हरा गले गोर रता समाने की गावेगी सुरेंगे छोरी जोर गली सामने की सामन का लगे महीना छोरी रंग ने छानते 20 बरस नीचे नीचे खुरिया धरती काटे किसे की छोरी किसे की गोरी रल मिल साटे साटे किसे की कोथड़ी किसे का चिंदारा पर बड़े बूटे बाटे तेरा न कद तीज मनेगी तीज मनेगी इस लक्ष्मी चंद बामण की गावेगा